तो बड़े ही दिनों के बाद हम वापस आ चुके हैं एक और गेमिंग पीसी बिल्ड की वीडियो लेके। मतलब कुछ लगभग 7-8 वीडियो से हम कुछ भी गेमिंग के पीसी बिल्ड के ऊपर वीडियो नहीं बना पा रहे हैं, तो आज की वीडियो होने वाली है इसी चीज़ के ऊपर। तो आज की वीडियो में मैं आपको 60,000 के अंदर बहुत तगड़ा ही गेमिंग पीसी बिल्ड बताने वाला हूं। तो वीडियो शुरू से एंड तक पूरा देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर हम बात करते हैं 60,000 की, तो आप अगर 60,000 के अंदर बहुत तगड़ा पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर मैं आपको ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि आप एकदम ही हाई लेवल की गेमिंग कर लोगे, लेकिन आप एक बहुत अच्छी गेमिंग कर लोगे 60,000 के बजट के अंदर। तो वीडियो में सबसे पहले अगर मैं बात करूँ प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर में हमने लिया है AMD का Ryzen 3 3100X, जो कि बहुत तगड़ा प्रोसेसर है। अभी भी आपको इसमें 4 कोर और 8 थ्रेड देखने को मिलेंगे, जो कि आप गेमिंग करो या मल्टीटास्किंग करो, सब में आपको एक तगड़ा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। साथ ही जनरेशन 3 का है तो फास्टर भी है, आपको देखने को मिलेगा। कटिंग एज टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ करी गई है विद 7 नैनोमीटर कूलर आपको इसमें देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा ही सही चीज़ है। और अगर इसके कॉन्स की बात करूँ तो ये जो हैवी ग्राफिक्स कार्ड होते हैं उनके साथ ये बिल्कुल भी मतलब शायद से वर्क करेगा, मेरे को ढंग से नहीं पता है। तो एक ही प्रॉब्लम आप फेस कर सकते हैं अगर आप एक अच्छे ग्राफिक कार्ड लेते हैं और प्रोसेसर कम बजट का लेते हैं, तो ये आपको दिक्कत देखने को मिल सकती है। चलते हैं सेकेंड चीज़ पे। तो बात करो इसके मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड है इसका MSI का B450M Pro VDH Max। बहुत बड़ा नाम है, बट भाई ये सारे AMD के फर्स्ट जनरेशन, सेकेंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन AMD के प्रोसेसर जितने भी होते हैं, रेडियन ग्राफिक जो भी जितने टाइप के प्रोसेसर होते हैं उन सबके साथ वर्क करता है। तो एक ही बहुत सही है, क्योंकि इन्हीं जनरेशन और इन्हीं सब प्रोसेसर के लिए इस मदरबोर्ड को बनाया गया है AMD के लिए, तो बहुत ज़्यादा सही है। तो आप जाके जरूर से इन सब चीज़ों को खरीद सकते हैं। बात करो उसके ग्राफिक कार्ड की, तो ग्राफिक कार्ड में लिया है MSI का गेमिंग GeForce GTX 1660 सुपर। 1660 सुपर से इसका मतलब ये नहीं है कि भाई ये बिल्कुल लो ग्रेड का ग्राफिक कार्ड है, भाई अभी भी बहुत ज़्यादा ही तगड़ा है 60,000 के अंदर, क्योंकि ये सारे कंपोनेंट हम 60,000 के अंडर में ही सारा कंप्लीट हो जाएगा। तो बहुत सही चीज़ है ये। बात करूँ बेस्ट इन क्लास है, ऑटोमेटिक आपको इसमें ऑन ऑफ देखने को मिलेगा। अगर इसको हीट की ज़रूरत होगी, हीट को बाहर फेंकना है, तो ये अपने आप ऑन हो जाएगा और इसको लगेगा कि हाँ अभी भी ठंडा है ये इसका ग्राफिक कार्ड, तो वो अपने आप रुक जाएगा, जिससे आपके बिजली की भी बचत होगी। तो बहुत ज़्यादा ही सही है। जो इसमें आपको पोर्ट देखने को मिलता है, डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलेगा और HDMI पोर्ट आपको इसमें देखने को मिलेगा। 1080p में अल्ट्रा HD रेजोल्यूशन आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, जो कि सही गेमिंग करते वक्त बहुत तगड़ा आपको एक्सपीरियंस में देखने को मिल जाएगा। बात करें रैम की, तो रैम में मिली है इसमें कॉर्सर की LPX 16GB DDR4 रैम। आपका बजट ज़्यादा है तो आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये रैम 60,000 के अंदर बहुत ज़्यादा ही सही है। SSD की बात करें तो इसमें हमने ली है SSD, इसमें ली है WD की 250GB की M.2 वाली हमने इसमें SSD ली है, क्योंकि SSD के जरिए आपकी स्मूथनेस बहुत तगड़ी हो जाती है। अब ऐसा नहीं है हमने इसमें हार्ड डिस्क नहीं यूज़ करी है, तो भाई आपको स्टोरेज की दिक्कत बिल्कुल नहीं होगी। जो ये 250GB की SSD है, इसको आप आपके विंडो इंस्टॉल करने में यूज़ में ले सकते हैं, और जो हार्ड डिस्क है 1 TB की, उसको आपको आराम से गेम इंस्टॉल करने में कर सकते हैं यूज़। अब जो हार्ड डिस्क है उसमें हमने ली है WD की WD10EZEX 1 TB। तो भाई बहुत बड़ा नाम है ये भी, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई। दोनों चीज़ें स्टोरेज के मामले में बहुत सही है। साथ ही बात करें PSU की, तो PSU में लिया है कॉर्सर का CV450 450 वाट, बहुत सही है। कोई भी 60,000 के अंदर में 450 वाट बहुत सही है, कोई आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। वैसे मैं कैबिनेट नहीं बताता हूँ, बट इसमें हम जरूर बताएंगे। कैबिनेट है MAG 100R, जो भाई बहुत सही लगा मेरे को दिखने में भी। आप इन सब में से कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो भाई लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आके आप खरीद सकते हैं। तो बहुत सही है, आराम से आप बाय करो, देखो, आपको अच्छा लगे खरीदो। कोई भी कंपोनेंट आपको अच्छा लगे कि आप इसको आपके बजट आपके मतलब पीसी बिल्ड में डालना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी मेरे को कमेंट में बताना। अच्छी लगे तो लाइक कर देना। इतनी दूर आए हो अगर आप वीडियो शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखा है यहाँ तक, तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं आपसे अगली ऐसी तगड़ी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।